तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि सब अच्छे हो। तो गाइस, आपको मेरी वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आपके फ़ोन चलाते समय आपके फ़ोन से आवाज़ धीमी आती है या एक भी आवाज़ नहीं आती, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए, अगर आपके फ़ोन में आप यूट्यूब देख रहे हैं या कोई भी वीडियो देख रहे हैं, तो अचानक से आपकी आवाज़ फ़ोन की धीमी हो जाती है। तो अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम हो रही है, तो बस आपको इस छोटे से वीडियो को लास्ट तक देखना है। आज के वीडियो में आपको इसी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के बारे में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चैनल पर नहीं हुआ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। तो आइए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम हो रही, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग पे आ जाना है। सेटिंग पे आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, साउंड एंड वाइब्रेशन लिखा होगा या साउंड एंड नोटिफिकेशन ऐसे लिखा होगा। तो बस आपको इसी पे कर देना क्लिक। इस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस टाइप का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको देखिए, ये 4 ऑप्शन शो होंगे। आपके फ़ोन पे भी ऐसे 4 ऑप्शन शो होंगे, मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन और अलार्म का। तो बस आपको क्या करना है, इनको आपको फुल पे सिलेक्ट कर देना है और उसके बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। अब बैक आने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, एक बार आपको अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेना है, स्विच ऑफ करके ऑन कर लेना। जैसे आप कर लेंगे तो जो आपकी फ़ोन की धीमी आवाज़ की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी और आपकी फ़ोन की आवाज़ पहले जैसे आने लगेगी। अगर आपके फ़ोन पे डस्ट हो गया है या तो फिर पानी चला गया है, तो अगर आपकी आवाज़ फ़ोन की धीमी आ रही है, तो उसको कैसे आप ठीक कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र पे आ जाना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है। यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है स्पीकर क्लीनर। उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च पे क्लिक कर देना। जो फर्स्ट नंबर पे वेबसाइट आएगी इसी पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे इस पर आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपको ये जो ऑप्शन दिख रहा है इसी पर बस आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे इस पर आप क्लिक कर देंगे तो इस पर क्लिक करते ही आपके फ़ोन पे आवाज़ आने लगेगी। तो बस आपको थोड़ा सा वेट कर लेना जब तक यहाँ पर ये 100% नहीं पूरा होता। जैसे ये पूरा हो जाएगा तो आपके फ़ोन में अगर पानी चला गया था, ये धूल जम गई थी, तो अगर इसकी वजह से अगर आवाज़ धीमी आ रही थी, तो वो भी प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। तो आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं इस कमाल के नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।